इस एसी की और कस्टमर के दिमाग की सर्विस फोम जेट और अपनी बातों से करनी है, क्योंकि भैया हल्द्वानी में आंख बंद करके अगर खरीदा जाने वाला कोई ब्रांड है तो यही वो एकमात्र ब्रांड है। लेकिन आज जब अंधविश्वासी कस्टमर को इसकी कूलिंग बिल्कुल भी समझ में नहीं आई, तभी यहाँ हम पहुंच गए। अब कस्टमर की तरफ से इस एसी को खरीदने का एकमात्र कारण है, हमें इस एसी की जिंदगी भर सर्विस कभी नहीं करानी पड़ेगी, क्योंकि ये तो ओरिजिनल है और बाकी के सब डुप्लीकेट। अब फोम मारकर प्रेशर जेट से बिल्कुल अच्छे से सर्विस करने के बाद सर्विस प्राइस जानकर ये चौंक उठे। लेकिन अगर आप भी हल्द्वानी में अपने एसी की सर्विस कराना चाहें तो इंस्टाग्राम में हमें डीएम करें। लेकिन भैया किस्तों में खरीदने वाले या बार्गेनिंग करने वाले कस्टमरों से मैं यही कहूंगा कि इस वीडियो से बिल्कुल दूर ही रहें।